दोस्तों, आज मैं लाया हूँ बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में जानकारी देने के लिए। यह दोस्तों कफ, कोल्ड और सोर थ्रोट, जिसे हम लोग खांसी, सर्दी और गले में खराश की समस्या में यूज करते हैं। इसका बहुत ही ज़बरदस्त उपयोग है दोस्तों खांसी में। साथ ही साथ सर्दी हो गई हो या फिर गले में खराश हो तो इसका यूज किया जाता है। यह एक एलोपैथिक दवा है दोस्तों। बेनाड्रिल कफ सिरप गाढ़े बलगम को पतला करने में मदद करता है, जिससे बलगम को बाहर निकालने में आसानी होती है। इसका उपयोग दोस्तों खांसी, सर्दी, गले में खराश में बहुत ही उपयोगी है। यदि आपकी नाक बह रही हो, छींक आ रही हो, गले में दर्द हो रहा है, आँखों में पानी आने जैसे लक्षणों से भी यह दवा राहत देता है। यह दवा सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों को ठीक करने में मदद करता है। इसका उपयोग दोस्तों 4 से 6 साल के बच्चों के लिए दिन में 2 से 3 बार 2.5 ml करके दिया जा सकता है और 6 से 12 वर्ष के बच्चों के लिए 5 ml करके दिन में 2 बार दे सकते हैं तथा एडल्ट के लिए यह दवा दिन में 2 से 3 बार 10 ml करके दिया जा सकता है। दोस्तों, यह बहुत ही अच्छी दवा है, आप इसे ज़रूर एक बार यूज करके देख सकते हैं। यह दवा दोस्तों आप यूज करने से पहले किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें।